जिंदगी है छोटी, हर पल में खुश हूँ। काम में खुश हूँ, आराम में खुश हूँ। आज पनीर नहीं, दाल में ही खुश हूँ। आज गाड़ी नहीं, पैदल ही खुश हूँ। आज कोई नाराज है, उसकी इस अंदाज से ही खुश हूँ। जिसको देख नहीं सकती, उसकी आवाज से ही खुश हूँ। जिसको पा नहीं सकती, उसको सोचकर ही खुश हूँ। बीता हुआ कल जा चुका है, उसकी मीठी यादों में ही खुश हूँ। आने वाले कल का पता नहीं, इंतजार में ही खुश हूँ। हंसता हुआ बीत रहा है पल, आज मैं ही खुश हूँ। जिंदगी है छोटी, हर पल में खुश हूँ। अगर दिल को छुआ तो जवाब देना, वरना बिना जवाब के भी खुश हूँ।